बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो का मौजू है पुरानी खांसी का इलाज, खुश्क खांसी का इलाज या बलगम वाली खांसी का इलाज। खांसी जितनी भी पुरानी हो उसका इलाज बहुत आसान है और उसको आप ख़त्म करना चाहते हैं उसका सबसे आसान तरीका यही है कि सबसे पहले तो मुसलमान होने के नाते हमें नमाज़ पढ़नी चाहिए और नमाज के अलावा हमें लंबे सजदे करने चाहिए। याद रखें आजकल सीजनल एलर्जीज़ का ज़माना है और इस सीजनल एलर्जी में लोगों को खांसी आती है, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, खांसी लगती है या छींकें आती हैं। तो छींकों का इलाज भी बेहतरीन है कि इसको लंबा सजदा किया जाए, लंबे लंबे सजदों वाली नमाज पढ़ी जाए तो छींकें ठीक हो जाती हैं। इसी तरह खांसी भी इससे ठीक हो जाती है लंबे सजदे करने से। और किसी के साथ अगर हमारी तरफ से ज़्यादती हो जाए या किसी की तरफ से हमारे साथ ज़्यादती हो जाए तो उसको हम माफ़ करना शुरू कर दें। उसके साथ साथ एक छोटा सा नुस्खा है जो आपको हम बताने जा रहे हैं। 10 छुहारे और 10 बादाम इनको ग्राइंड करें, 2 कप पानी में ये सफ़ूफ डालें, 1 चम्मच हल्दी उसमें डाल दें, 2 चम्मच गुड़ के उसमें मिलाएं और उसे खूब पकाएं। पकाते रहें। जब पानी 1 कप रह जाए तो उसको उतार लें। तो ये माजून सा बन जाएगा, अमेज़ा सा। इस अमेज़े को चम्मच के साथ सुबह और शाम खाने के बाद थोड़ा थोड़ा चाटें। इंशाअल्लाह ताला खांसी जितनी भी पुरानी होगी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, उसका खात्मा हो जाएगा और आप सेहतमंद ज़िंदगी गुजारने के काबिल हो सकेंगे। उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।